सर्दी खांसी जुकाम में राहत पाने के लिए जड़ी बूटियों और मसालों से बना काढ़े की रेसिपी। एक पैन में पानी को बॉईल करने रखेंगे। उसमें ऐड करेंगे दालचीनी, काली मिर्च, लौंग, तेज़पत्ते, सौंफ, अजवाइन, गुड़, तुलसी के पत्ते, इलायची और ग्रेटेड अदरक। सभी चीज़ों को अच्छे से उबलने देंगे जब तक यह काढ़ा आधा नहीं हो जाए। फिर गैस बंद करके गर्मा गर्म काढ़ा को सर्व करेंगे। कप में डालेंगे नींबू का रस और ऊपर से ऐड करेंगे तुलसी के पत्ते। कहने को तो यह काढ़ा है पर बहुत टेस्टी है। मैं वंदना फूड एंड फायर चैनल से। रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।